मेरी रसभरी रसोई में। रसभरी रसोई में जा रहे हैं हम रसभरी चाय बनाने और चाय की रेसिपी दिखाते हैं आपको, ठीक है जी। तो जी अदरक, तुलसी, इलायची और ये एक मोटी इलायची और 2 लौंग ले लिया है, ये भी मैं कूट लूंगी अच्छे से, ठीक है जी। ये अच्छे से कूट लिया हमने। अब इसको अच्छे से पानी में बॉईल करेंगे, ओके जी। जो भी सर्दी जुकाम बुखार जो भी है ना, सब इस चाय को पीते ही 9-2 11 हो जाएगा। थोड़ी सी सौंफ डाल देती हूँ और थोड़ी सी अजवाइन, ओके जी। और ये डालूंगी मैं थोड़ा सा सिनेमन पाउडर। ये है हमारा मसाला टी। एक मसाला मैं टी मसाला बनाती हूँ, वो एक्चुअली खत्म हो गया, इसलिए मैं सारी चीजें अलग अलग से डाल रही हूँ। तो ये इसको अच्छे से बॉईल करेंगे हम 5 मिनट के लिए, ओके जी। थोड़ी सी बिल्कुल 1 चुटकी काली मिर्ची मैंने डाल दी है इसमें, ठीक है जी। ये तो जी अच्छे से उबल चुका है। अब हम इसमें जो हमारा स्पेशल है ना चाय पत्ती, वो डालते हैं। चाय पत्ती डाल दी हमने स्वाद अनुसार और चीनी डालेंगे हम स्वाद अनुसार, ठीक है जी। तो चीनी हम कम ही लेते हैं, तो हमारा स्वाद चीनी के लिए इतना ही है। अब ये अच्छे से उबल जाएगा तो हम इसमें डालेंगे दूध, मिल्क। तो लो जी, अब आ गई है दूध डालने की बारी। तो दूध भी हमने डाल दिया है। अब इसको अच्छे से उबाला दिलाएंगे। तो जी चाय हमारी उबल उबल के पागल हो गई है। अब हम इसको शांत करते हैं। चल भाई शांत हो जा। हो गई शांत। अब हम इनको कपों में डालेंगे। तो लो जी चाय हमारी हो गई है रेडी। अब चाय जिसको जितनी पसंद है उसके हिसाब से कप है। अनन्या आयुष का ये कप है और मेरा ये है, और सबसे ज्यादा टी लवर है पापा, तो पापा का कप बड़ा है। और अब जाएंगे हम चाय पिलाएंगे। इस सर्दी में ऐसी चाय बनाओ, सुबह शाम अगर पीते हो तो बहुत अच्छा फर्क पड़ता है। सर्दी जुकाम से बच जाते हैं बच्चे भी, बड़े भी, ठीक है जी। और सर्दियों को मजा लो, चाय की चुस्की लो, चाय को भी शानदार बना दो। तो जी गर्मा गर्म चाय का मजा ले रहे हैं कपूर साहब। कपूर साहब चाय बताइए कैसी बनाई है मैंने। कितनी सारी जड़ी बूटियां डाली हैं, एकदम मस्त बनी है ना। अंदर तक तसल्ली हो गई चाय पी के।